What do I do? I dream. And why do I dream? Because one of the poets that I admire, Iqbal, he once said, why do we need writers? So probably it is the writers who dream the vision of a country. And of course, it is the politicians who kill it. That's for another day. And female empowerment, somebody was talking about, to meko yaad aa gaya ki ek bar Ghalib se kisi ne pucha ki shaadi, pyar jo hai, shaadi se pehle hona chahiye ya shaadi ke baad hona chahiye? And Ghalib, the way he was, he said, pyar chahe shaadi ke baad ho ya shaadi se pehle ho, bas biwi ko pata nahi chalna chahiye. So on that note, why do we need writers? Because a lot of people question me, you do nothing, you just write, you don't get paid for it. And I go back and I sit in a corporate and then it's like I end up writing poems in my office also, so they fire me. And ek baar Jawaharlal Nehru, and I'm sorry, I'm doing the stories in Hindi, and Ron, I'll do an English poem, promise for you next time. And ek baar Jawaharlal Nehru seedhi se utar rahe the aur unke saath hamare rashtra kavi Ramdhari Singh Dinkar the. तो नेहरू जी का पैर फिसलता है और गिरने लगते हैं तो रामधारी सिंह दिनकर उनको पकड़ लेते हैं. तो नेहरू जी सेड कि थैंक यू, आपने मेरे को पकड़ लिया वरना मैं गिर जाता. तो रामधारी सिंह दिनकर ने कहा कि जब जब राजनीति का पैर डगमगाएगा तब तब साहित्य उसे सहारा देगा. एंड दैट इज वाई राइटर्स आर इम्पोर्टेंट. आई डू अ वेरी स्मॉल पोइम फॉर यू. इट्स अ ब्यूटिफुल नॉस्टैल्जिया डेडिकेटेड टू ऑल द मदर्स. And because a lot of poems are written on mothers, I did this, like I wrote it very recently. And probably this is the only poem where I don't need claps. Tears would do. And bahut pehle maine ek sher likha tha ki insaniyat ne bhi ajeeb shauk paal rakha hai. Insaniyat ne bhi ajeeb shauk paal rakha hai. Ghar par kutta baandh rakha hai, maa ko vridha ashram mein daal rakha hai. And that is when I wrote this poem. Or I started writing in English and a competition tha usme I did this poem called Mazhab and I won the second prize. So normally we have this habit, my dad has a cabinet and whenever we win prizes we come and keep it in that and tell my dad notices and he says okay. So he said, this is for what? I said, I did a poem. He said, in Hindi? I said, yes, Hindustani, I did a Mazhab one. He said, English mein nahi likhte ho kya? I said, no, I enjoy writing Hindi. Not that I don't know English, but I enjoy writing. Then he came out with, फिर कॉन्वेंट में पढ़ाने का फायदा क्या हुआ? बट आई टुक द लिबर्टी, आई टुक द फ्रंट फुट, आई सेड ओके, आई विल डू इन माय लाइफ व्हाट आई वांट टू डू. सो वेरी क्विकली आई विल डू अम्मी फॉर यू. रमेश सोच की पांच लाइन की कहानी है, जस्ट पांच लाइन की, विच सेज कि एक माँ थी, उसके दो बेटे थे. एक माँ थी, उसके दो बेटे थे. बड़ा बेटा ऊपर वाले माले पे रहता था, छोटा बेटा नीचे वाले माले पे रहता था. माँ 15 दिन बड़े बेटे के घर पे खाना खाती थी, माँ 15 दिन छोटे बेटे के घर पे खाना खाती थी. और ये उस माँ का दुर्भाग्य था, ये उस माँ का दुर्भाग्य था कि जो भी महीने 31 के होते थे उस महीने में एक दिन उस माँ को उपवास रखना पड़ता था. जब हालात यहाँ पहुँचे तो मैंने ये लिखा, एंड दिस वन इज डेडिकेटेड टू ऑल द मदर्स. इशिता, प्रॉब्ली दिस वन इज फॉर योर मदर, एंड आई वेरी क्विकली डू इट. सो इट्स अ ब्यूटिफुल नॉस्टैल्जिया, एंड आई जस्ट रोट इट रिसेंटली, सो आई डोंट नो, आई हैव टू रेफर, सो आई विल जस्ट वेरी क्विकली डू इट फॉर यू गाइस. ओके. अम्मी, मदर. अम्मी हैं तो तुम हो, अम्मी हैं तो तुम हो, अम्मी नहीं हैं तो तुम हो तो क्या हो. अम्मी हैं तो लकड़ी का घोड़ा अपना है, अम्मी हैं तो बाजार का सब सपना है. अम्मी हैं तो चंदा मामा की कहानी है, अम्मी हैं तो तारों में नानी है. अम्मी हैं तो खिलौने सजे हुए हैं, अम्मी हैं तो कपड़े भी धुले हुए हैं. अम्मी हैं तो टिफिन में पूड़ी है, पराठा है. अम्मी हैं तो बैग में पेंसिल है, कॉपी है, हर चीज का सहारा है. अम्मी हैं तो जेबों में रुमाल है, अम्मी हैं तो जेबों में रुमाल है. अम्मी हैं तो आंखों में काजल के खूबसूरत हाल भी है. अम्मी हैं तो बचपन की बदमाशियाँ अच्छी हैं, अम्मी हैं तो बचपन की बदमाशियाँ अच्छी है. अम्मी हैं तो बचपन के निवाले हैं, लोरियाँ हैं. अम्मी हैं तो हाथ से बिना स्वेटर है, अम्मी हैं तो हाथ से बिना स्वेटर है. अम्मी हैं तो ताबीज है, खत भी लिखे बेहतर है. अम्मी हैं तो हल्की ठंडी में रिदा भी है, रिदा बोलते हैं चादर को. अम्मी हैं तो हल्की ठंड में रिदा भी है. अम्मी हैं तो कड़ी सर्दी में कंबल है और फर्श पर लिहाफ भी बिछा है. अम्मी हैं तो तुम हो,
अम्मी नहीं है तो तुम हो तो क्या हो। अम्मी है तो घर में इबादत है, नमाज है। अम्मी है तो घर में रहमत है, बरकत है। अम्मी है तो फजर में आंखें भी खुलती है। अम्मी है तो ईशा भी नहीं छूटती, याद रहती है। अम्मी है तो सजदों में असर भी है। ऐसा कहते हैं कि माँ के पैरों के नीचे जन्नत होती है। तो अम्मी है तो सजदों में असर भी है। अम्मी है तो जन्नत का हसी सफ़र भी है। अम्मी है तो सहरी भी नहीं छूटती। अम्मी है तो रोज़े भी आसानी से गुजर जाते। अम्मी है तो आंगन की तुलसी में इबादत है। अम्मी है तो रात की रानी में खुशबू भी है। अम्मी है तो आंगन में झूले हैं। अम्मी है तो आंगन के गुलाब भी फले फूले हैं। अम्मी है तो तुम हो, अम्मी नहीं है तो तुम हो तो क्या हो। अम्मी है तो पड़ोसी खाला जात हैं। अम्मी है तो रिश्तेदार हैं, नातेदार हैं। अम्मी है तो रोटियां गोल हैं। अम्मी है तो घर में मीठे बोल हैं। अम्मी है तो दहलीज साफ है। अम्मी है तो खिड़कियों में भी ख्वाब हैं। अम्मी है तो रोशनदान में भी उजाले हैं। अम्मी है तो घर में बरकत के प्याले हैं। अम्मी है तो बरनी में अचार है। अम्मी है तो नाश्ते में हलवे का प्यार है। अम्मी है तो सवास है। अम्मी है तो लगता है कि सब कुछ अपने पास है। अम्मी है तो तुम हो, अम्मी नहीं है तो तुम हो तो क्या हो। अम्मी है तो ईद है। अम्मी है तो बकरीदें हैं। अम्मी है तो ईद में सेवैयाँ हैं। अम्मी है तो बकरीद में कबाब भी है। अम्मी है तो खुशियों का आँचल है। अम्मी है तो बरसता बादल है। अम्मी है तो हलवा है। अम्मी है तो पूड़ियाँ हैं। अम्मी है तो दवा भी कभी खाना नहीं भूलते। अम्मी है तो दुआ भी साथ चलती है। अम्मी है तो शाम की चाय भी है। अम्मी है तो दियो में रोशनी भी है। अम्मी है तो यादें हैं। अम्मी है तो इरादे हैं। अम्मी है तो सब दोस्त घर आते हैं। अम्मी है तो सब रिश्ते नाते हैं। अम्मी है तो सब दोस्त घर आते हैं। अम्मी है तो सब रिश्ते नाते हैं। अम्मी है तो प्यार की नींव है। अम्मी है तो सब मरहले हबीब हैं। अम्मी है तो ज़िंदगी के दर्स हैं। अम्मी है तो नहीं किसी के ऊपर कोई कर्ज है। और वो सब ने वो कहानी पढ़ी होगी मुंशी प्रेमचंद की, हामिद का चिमटा। तो अम्मी को हामिद के चिमटे का इंतज़ार है। अम्मी को हामिद के चिमटे का इंतज़ार है। अम्मी को तो बस मेरे चेहरे की हंसी से प्यार है। अम्मी हैं तो तुम हो, अम्मी नहीं हैं तो तुम हो तो क्या हो। अम्मी कहती थी कि तरक्की के वास्ते वतन को छोड़ना बहुत ज़रूरी है। अम्मी कहती थी कि तरक्की के वास्ते वतन को छोड़ना बहुत ज़रूरी है। अम्मी हमारे वास्ते अपना गांव छोड़ आई हैं। अम्मी हैं तो घर लौटने की खुशी भी है। अम्मी हैं तो आँखों में नमी भी है। अम्मी हैं तो डूबती कश्तियों में भी सहारा है। अम्मी नहीं है तो सब बेसहारा है। अम्मी हैं तो दहलीज है, दहलीज पे ख्वाब टंगे हैं। अम्मी हैं तो सवास ठले है, सवास ठले है। अम्मी घुटना पकड़ती हैं, अपना दर्द बतलाती हैं। अम्मी घुटना पकड़ती हैं, अपना दर्द बतलाती हैं। अम्मी दुआ में फिर भी मेरे लिए ही शिफा मांगती चली जाती हैं। जूते की लेस से लेके टाई की नॉट तक, जूते की लेस से लेके टाई की नॉट तक अम्मी तुमने सब कुछ बांधना सिखा दिया है। पर अम्मी अब जब से तुम नहीं हो, सांसें भी कुछ बिखरी बिखरी हैं, जिंदगी भी नहीं बांध पा रहा हूं मैं। अम्मी सब कह रहे हैं कि तुम मर गई हो और तुम्हें दफना दिया गया है। अम्मी सब कह रहे हैं कि तुम मर गई हो और तुम्हें दफना दिया गया है। पर अम्मी मैं जब भी तुम्हारी कब्र पे हाथ रखता हूं, एक धड़कन सी आती है, एक सिहरन सी उठती है। अम्मी सब कह रहे हैं कि तुम मर गई हो और तुम्हें दफना दिया गया है। पर अम्मी मैं जब भी तुम्हारी कब्र पे हाथ रखता हूं, एक धड़कन सी आती है, एक सिहरन सी उठती है। अम्मी तुमको जिंदा दफना दिया था क्या? अम्मी तुमको जिंदा दफना दिया था क्या? खुदा को तुम्हारी जरूरत मेरे से ज्यादा थी क्या? अम्मी सब कह रहे हैं कि तुम मर गई हो और तुम्हें दफना दिया गया है। पर मैं जब भी तुम्हारी कब्र पे हाथ रखता हूं, एक धड़कन सी आती है, एक सिहरन सी उठती है। और यूं लगता है कि जैसे तुमने अपने हाथ मेरे हाथों पे रख दिए हों, और यूं लगता है कि जैसे तुमने अपने हाथ मेरे हाथों पे रख दिए हों और पूछ रही हो यूं अपने हाथ मेरे हाथों पे रख दिए हों और पूछ रही हो कि बेटा कब्रिस्तान भूखे आए हो क्या? और पूछ रही हो कि बेटा कब्रिस्तान भूखे आए हो क्या? अम्मी फैज के वो दो शेर जो आपको बेहद अजीज थे,
अम्मी फैज के वो दो शेर जो आपको बेहद अजीज थे मैं आपकी कब्र पर फातिहा की तरह पढ़ देता हूँ। गुलों में रंग भरे बादे नौबहार चले, गुलों में रंग भरे बादे नौबहार चले, चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले, चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले। और दिल ना उम्मीद तो नहीं, दिल ना उम्मीद तो नहीं, नाकाम ही तो है, दिल ना उम्मीद तो नहीं, नाकाम ही तो है। लंबी है गम की शाम मगर शाम ही तो है, लंबी है गम की शाम मगर शाम ही तो है। अम्मी अम्मी जब से तुम नहीं हो, जब से तुम नहीं हो, मेहताब मुझसे कुछ छुपा छुपा सा है। अम्मी जब से तुम नहीं हो, मेहताब मुझसे कुछ छुपा छुपा सा है, आफ्ताब मुझसे कुछ खफा खफा सा है। अम्मी और वो एक तारा जिसको आप नानी कहती थी। अम्मी जब से तुम नहीं हो, आफ्ताब मुझसे कुछ छुपा छुपा सा है, मेहताब मुझसे कुछ खफा खफा सा है, और वो एक तारा जिसको आप नानी कहती थी। यूँ लगता है कि मेरे पास आ रहा है थोड़ा, यूँ लगता है कि मेरे पास आ रहा है थोड़ा। अम्मी नानी आपको लेने आ रही हैं क्या? अम्मी नानी आपको लेने आ रही हैं क्या? अम्मी नानी से मना कर दो आपको लेने ना आए। अम्मी नानी से मना कर दो आपको लेने ना आए। हम गर्मी की छुट्टियों में जाएंगे ना नानी के पास, हम गर्मी की छुट्टियों में जाएंगे ना नानी के पास। अम्मी नानी से मना कर दो आपको लेने ना आए, हम गर्मी की छुट्टियों में जाएंगे ना आपके पास। अब्बू से मैं बोलूँगा, अब्बू से मैं बोलूँगा, वो मना नहीं करेंगे। अम्मी अम्मी जब से आप अम्मी जब से आप नहीं हो, मैं बुलंदियों पे हूँ पर कफ़स में हूँ। अम्मी अम्मी जब से आप नहीं हो, मैं बुलंदियों पे हूँ पर कफ़स में हूँ। अम्मी अम्मी मेरे परों में परवाज नहीं है। अम्मी बिन पंछियों का सयाद हो गया हूँ मैं। अम्मी बिन पंछियों का सयाद हो गया हूँ मैं। अम्मी अम्मी तुम थी तो जीना कितना आसान था, अम्मी तुम थी तो जीना कितना आसान था। अम्मी अब आप नहीं हो तो अंदर बहुत घुटन है, अम्मी अब आप नहीं हो तो अंदर बहुत घुटन है, दुनिया में ढल गए हैं हम। अम्मी अब आप नहीं हो तो बहुत घुटन है अंदर, दुनिया में ढल गए हैं हम। अम्मी जब तुम थी तो जीना कितना आसान था, खामखा बिखर गए हैं हम। अम्मी तुम थी तो जीना कितना आसान है, खामखा बिखर गए हैं। अम्मी अम्मी सब कह रहे हैं कि तुम मर गई हो, अम्मी सब कह रहे हैं कि तुम मर गई हो और मैं जिंदा हूँ। अम्मी सब कह रहे हैं कि तुम मर गई हो और मैं जिंदा हूँ। अम्मी सब झूठ बोल रहे हैं, सब झूठ बोल रहे हैं, मैं कहाँ जिंदा हूँ, मैं तो आपके साथ कब्र में हूँ। अम्मी मैं कहाँ जिंदा हूँ, मैं तो आपके साथ कब्र में हूँ। अम्मी थी तो मैं था, अम्मी नहीं है तो मैं हूँ तो क्या हूँ। थैंक यू।